एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्ष एक बड़ खबर अथवा पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी। तो बर्तमान जहाँ सूचना मिली बंगोपसागर लघुचाप सृष्टि होती तेज वर्षा राज्य में 16टी जिला येलो वार्निंग जारी होती आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर। तेज आगामी ओडिशा रे केउ सब जिले में अधिकरू अधिक मात्रा वर्षार संभावना रही और बिजुली घड़घड़ी को नहीं केउ सब जिले में वार्निंग जारी होती वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऊपर ऑन कर रखंतु जहाँ फल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो अथवा पाणीपाग जनित संपूर्ण सूचना हम चैनल आपण पाई परबे। ताले लेट न करी चलंतु खबर ऊपर नजर पकाइबा। तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली ओडिशा रे मौसमी सक्रिय होता बेले बंगोपसागर बांग्लादेश उपकूल में एक लघुचाप सृष्टि होबार नहीं संभावना जारी कर लघुचापटे पश्चिम दिग को गति करथिला बेले आगक अधिक घनीभूत होबार संभावना रही। आहरी 3 दिन जाए राज्य में प्रबल वर्षा होगा नहीं पूर्वानुमान कर आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर। मंगलवार वर्षा 16टी जिले में येलो वार्निंग जारी होती एने भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना दी जाइए। पाणीपाग केन्द्र सूचना अनुसार मंगलवार येलो वार्निंग जारी होता जिलागुड़िक मध्य नुआपड़ा, बलांगीर, बरगड़, झारसुगुड़ा, संबलपुर, सोनपुर, देवगढ़, बौद्ध, सुंदरगढ़, अनुगुल, ढेंकानाल, जाजपुर, केन्दुझर, मयूरभंज, मालकानगिरी और कोरापुट जिला सामिल रही। एने सब जिले में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होबार संभावना रही जमापड़ी। सेहीपरि गत 24 घंटा मध्य राज्य में हाराहारी 7 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होती। मालकानगिरी जिलार कोरुकुंडा ठारे सर्वाधिक 63 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होती। ओडिशा रे एबे मौसमी सक्रिय रही बेले लघुचापटी अधिक घनीभूत हेले राज्य में वर्षार परिमाण बढ़िबार आकलन कर पाणीपाग केन्द्र पक्षर। जून 8 तारिख मौसमी बायु ओडिशा छुईला बेले यह प्रभाव में वर्तमान सुधा राज्य में 770 मिलीमीटर वर्षा रेकर्ड होती जहाँ स्वाभाविक वर्षा ठारू 10% कम वर्षा होती जमापड़ी। मालकानगिरी जिले में स्वाभाविक वर्षा ठारू अधिक वर्षा होता बेले राज्य में 10टी जिले में एपर्यंत नियंटिया वर्षा होती जमापड़ी। तेबे आगामी ओडिशा रे एही नियंटिया वर्षार भरण हो पारे बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षर आकलन कर तेबे आपण माने केउ जिल्लारू आम वीडियो को देखुछंती आपण अंचल में वर्षार परिमाण केउ भली रही वीडियो कमेंट बॉक्स रे निश्चय कमेंट कर जणांतु। तो यह थिला आज मुख्य खबर। जदि वीडियो आपण मानको भल लागि थाए ताले वीडियो को लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित वीडियो को अधिक मात्रा व्हाट्सएप जरिए शेयर करंतु। जदि हम चैनल आपण नवा अछंती प्रथम थर हम चैनल आपण वीडियो देखुछंती ताले चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऊपर ऑन कर रखंतु जहाँ फल न्यूज रिलेटेड लेटेस्ट वीडियो अथवा पाणीपाग जनित संपूर्ण सूचना हम चैनल आपण पाई परिबे। रिपोर्ट मिलन ओडिशा।